अगर तुम्हें भी इस टाइप्स के साउंड इफेक्ट चाहिए जिसको मैं तुम्हें डाउनलोड करके भी दिखाऊं, पहले तो यहाँ इस साइट पर आ जाना। यहाँ पे देख सकते हो ये सारे साउंड इफेक्ट्स आपको दिख जाएंगे। डाउनलोड कैसे करते हैं ये जानने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दो। जैसे कि एक साउंड इफेक्ट ये है। इसको डाउनलोड करने के लिए सिंपली आपको नीचे जहाँ फा लिखा हुआ है फा पे क्लिक करिएगा, थोड़ा सा नीचे जाइएगा, यहाँ डाउनलोड MP3 लिखा होगा, इस पर डबल क्लिक करिएगा। डबल क्लिक करिएगा तो यहाँ पे एक फाइल बन के आ जाएगा, यहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हो। और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक भी कर देना।